हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग आज के एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम आपको टेक्नो फ़ोन से रिलेटेड कुछ ट्रिक बताने वाले हैं। यहाँ पर हमें बहुत सारे लोगों ने बताया कि उनके फ़ोन में बहुत कम साउंड आ रहा है। तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम आज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। और साथ ही अगर आपके फ़ोन में साउंड नॉर्मल आ रहा है, जैसे कि सभी के फ़ोन में साउंड होता है उसी तरह से आ रहा है, तो यहाँ पर मैं आपके साउंड को 2 से 4 गुना तक बढ़ा देने वाला हूँ। जितना आपके फ़ोन में साउंड आता है उसका डबल आने वाला है, और डबल से भी ज़्यादा 2-4 गुना तक यहाँ पर मैं बढ़ा देने वाला हूँ। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हमारा टेक्नो का फ़ोन है, आपका कौन सा फ़ोन है, आप उसमें भी ट्राई कर सकते हो। अगर इस तरह के सेटिंग होंगे तो आप कर सकते हो। बिना किसी एप्लीकेशन डाउनलोड के बताने वाला हूँ, आपके फ़ोन में ही इस तरह के सेटिंग आपको मिल जाते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को आपको लाइक कर देना है। अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू कर दी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपके फ़ोन में आपका जो सेटिंग है उसमें मैं आपको 2 सेटिंग बताने वाला हूँ। 2 सेटिंग को आपको देखना है, लास्ट तक वीडियो को देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, नहीं तो आप एक भी सेटिंग को मिस कर देते हो तो यहाँ पर आपको पता नहीं चल पाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले एक सेटिंग को करना है, उसके बाद आपको दूसरा सेटिंग भी करना है। दोनों सेटिंग को आप कर लेते हो उसके बाद ही आपके फ़ोन में इस तरह के ट्रिक वर्क कर पाएंगे। अगर दोनों सेटिंग में से किसी एक को भी आप छोड़ देते तो यहाँ पर आपका ट्रिक काम नहीं करेगा। तो सबसे पहले हमें फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है, और ध्यान रखिए कि आपके फ़ोन में इस तरह के सेटिंग आपको मिलते हैं नहीं मिलते हैं, तो आपको कहीं और भी देखना पड़ेगा। तो वीडियो के बीच बीच में मैं आपको बताऊंगा कि आपके फ़ोन में इस तरह के सेटिंग कहाँ कहाँ मिल सकते हैं, तो आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो चलिए चलते हैं हम अपने फ़ोन की सेटिंग में, और यहाँ से हम चलते हैं फ़ोन की सेटिंग में, और यहाँ पर हमें बहुत सारे सेटिंग देखने को मिल जाते हैं। तो सिंपली से सबके फ़ोन में जो एक सेटिंग होता है वो कॉमन सेटिंग होता है। यहाँ पर जो आपको सेटिंग मिल जाएंगे सभी के फ़ोन में, आपका कोई भी मॉडल हो कोई भी कंपनी हो, आपको यहाँ पर एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर सिंपली मेरे फ़ोन में साउंड लिखा हुआ आ रहा है, बट सभी के फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन करके लिखा हुआ आ जाता है, बट यहाँ पर साउंड आ रहा है। तो आपके फ़ोन में भी इस तरह के ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको क्या करना है, सिंपली इस पर चले जाना है, जो साउंड वाले ऑप्शन आपको दिख रहा है वहाँ पर हमें चले जाना है। और यहाँ पर हम चले जाते हैं तो यहाँ पर तो सिंपली आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि यहाँ पर जो आपको नोटिफिकेशन साउंड, रिंग वॉल्यूम और अलार्म, मीडिया वॉल्यूम, इस तरह से कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं 4-5। इसको आपको सभी को फुल कर देना है। इस ट्रिक को करने के लिए आपको इसको फुल कर देना है, तभी आपके फ़ोन में जो नॉर्मल साउंड होगा वो यहाँ पर प्ले हो जाएगा। मतलब जब भी आप कोई सॉन्ग प्ले करोगे या फिर कॉल पर बात करोगे तो जो आपका साउंड होता है, जिसका मिनिमम लेवल जो होता है या फिर मैक्सिमम लेवल हम बोल सकते हैं, वो यहाँ पर फुल हो जाएंगे। तो ये नॉर्मल साउंड हुआ। तो इससे आपको 2 से 4 गुना करने के लिए अब आपको सेटिंग में चलना है, नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है, और स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा मैं आपको। सिंपली सिंह यहाँ पर एक ही सेटिंग है। यहाँ पर जो साउंड वाले ऑप्शन पे हम आए हैं, यहाँ पर सिर्फ एक ही सेटिंग मिलेगा आपको, जिसको आपको ऑन करना है। तो यहाँ से सबसे नीचे आपको एक साउंड इन्हेंसमेंट करके ऑप्शन मिल जाता है। साउंड इन्हेंसमेंट वाले ऑप्शन पर आपको चले जाना है। इस वाले ऑप्शन पर चले जाओगे तो यहाँ पर आपको जो ये ऑप्शन दिख रहा है बेस लाउडनेस करके, यहाँ पर तो इस वाले ऑप्शन पर आप नीचे देखेंगे कि लिखा हुआ आएगा वॉल्यूम बूस्टर फॉर स्पीकर। यहाँ पर आपको सबसे पहले नंबर पे ये ऑप्शन मिल जाता है, और जो आपका पहला सेटिंग होता है वो यहाँ से आपको कंप्लीट करना होता है, इसको इनेबल करके। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस ऑप्शन को इनेबल कर देना है। जैसे हमने इस ऑप्शन को ऑन कर दिया, जो हमारा पहला सेटिंग था यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। और सेकंड जो सेटिंग है उसको करने के लिए हमें दूसरी जगह जाना पड़ेगा, फ़ोन की दूसरी सेटिंग में जाना पड़ेगा। तो आपको वीडियो स्किप नहीं करना है, क्योंकि आपको जो ये सेटिंग किया है ये आपका काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर जो पहला सेटिंग है उसको करने के बाद आपको दूसरा सेटिंग करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपके फ़ोन में ये ट्रिक वर्क कर पाएगा। तो आपको वीडियो की स्किप नहीं करना है। तो यहाँ से हम चलते हैं बैक, और हमारा पहला सेटिंग था वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं दूसरे सेटिंग की ओर। तो यहाँ से हमें बैक चले आना है, और यहाँ पर हमें फिर से सेटिंग में आ जाना है। तो यहाँ से अगर आपको साउंड वाले ऑप्शन पर नहीं मिलता है तो आपको एक बार एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन को भी चेक कर लेना है। तो हमारा जो दूसरा सेटिंग होने वाला है वो हमारा एसेसिबिलिटी में ही होने वाला है, और आपका जो पहला सेटिंग हमने बताया वो भी आपको एसेसिबिलिटी में भी मिल सकता है। तो आपको दोनों सेटिंग को देखने के लिए आपको साउंड वाले ऑप्शन और एसेसिबिलिटी को भी चेक कर लेना है। तो यहाँ से सबसे पहले हम चले जाते हैं अब एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन में। हमारा पहला सेटिंग हो चुका है, दूसरा सेटिंग करने के लिए हम चले आए हैं एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन में। एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन में आपको बहुत सारे सेटिंग मिल जाते हैं, बट हमें सिर्फ यहाँ पर भी एक ही सेटिंग को करना है, और वो सेटिंग होने वाला है हमारे यहाँ पर भी सबसे नीचे। यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, सॉरी सबसे नीचे नहीं है, थोड़ा ऊपर में ये यहाँ पर आपको दिख रहा होगा मोनो ऑडियो। यहाँ पर आपको कॉम्बाइन चैनल्स व्हेन प्लेइंग ऑडियो करके एक ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है। ये हमारा दूसरा सेटिंग यहाँ से कंप्लीट होता है, बट यहाँ पर अभी और भी कुछ ट्रिक बताना है आपको। तब तक आपके फ़ोन में इस तरह का जो सेटिंग है वो वर्क नहीं कर पाएगा। आपको यहाँ पर कुछ और ट्रिक्स आपको पता होना ज़रूरी है। तो यहाँ से हमें मोनो ऑडियो को इनेबल कर देना है, और इनेबल कर देने के बाद हमें यहाँ से एक और सेटिंग को करना होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ मोनो ऑडियो क्या होता है। इसको अगर आप ऑफ रखते हो तो यहाँ पर आपका जो साउंड होता है वो दोनों तरफ के स्पीकर में, यहाँ पर अगर आप हेडफोन यूज़ करते हो या फिर आपका फ़ोन में 2 स्पीकर है तो यहाँ पर आपका जो कॉम्बाइन हो जाता है, मतलब कि यहाँ पर कुछ अजीब ही साउंड आपको सुनाई देगा। आप इसको एक्सपीरियंस कर सकते हो इनेबल करके और ऑफ़ करके। आप इसको ऑफ़ करेंगे तो आपके फ़ोन में जो साउंड का लेवल था वो आपको 2 गुना तक इंक्रीज़ हो जाएगा। आप इसको ट्राई कर सकते हो।
और इतने के बाद आपके फ़ोन में जो ये साउंड का प्रॉब्लम था वो भी ख़त्म हो जाएगा और यहाँ पर आपका साउंड था वो 2 गुना से 3 गुना तक यहाँ पर बढ़ जाएगा। तो यहाँ से आप अपने फ़ोन में इस तरह के सेटिंग को कर सकते हो। तीनों सेटिंग को करने के बाद आपके फ़ोन में जो साउंड का लेवल था वो यहाँ पर 2 से 3 गुना तक बढ़ जाने वाला है। तो अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।